आज मैं आपको एक टॉपिक के बारे में बताऊंगा जिसको बोलते हैं हिकअप्स। कभी कभी कुछ बीइंग ए फैमिली फिजिशियन आपको कहीं ऐसे कॉल्स आ जाते हैं या कहीं आपको जवाब देना पड़ता है कि फलां शख्स को लगातार हिकअप्स हो रही हैं। तो बेसिकली क्या है, हिकअप्स को हिकअप्स भी बोला जाता है। लेकिन मैं आपको ये बताऊंगा कि एक हिस्टोरिकल फैक्ट है, एक शख्स को 48 साल तक लगातार हिकअप्स हो रहे होते थे और 430 मिलियन हिकअप्स उसके रिकॉर्ड किया गया है कि कहीं ना कहीं जब आपको हिकअप स्टार्ट हो जाते हैं तो एक दवाई दी, दूसरी दवाई दी, कहीं हिकअप्स स्टॉप नहीं होते हैं। तो उस सूरत में हमें कोरिलेट करना है कि कहीं कहीं इंट्रैक्टेबल या परसिस्टेंट हिकअप्स भी हो सकते हैं, ऑल दो अंडरलाइंग काजेज अलग अलग हैं। इसके अलावा मैं जो आपको बताना चाहूँगा कि एक लड़की थी, उसका नाम था जेनिफर मई। उसका नाम लगा दिया था कि हिकअप गर्ल उसको बोलते थे, क्योंकि उसको भी हिकअप्स हो रहे थे 50 पर मिनट और तकरीबन तकरीबन 5 हफ्ते लगातार। एक रिकॉर्ड तो उसने नहीं बनाया, लेकिन रिकॉर्ड जो था अमेरिकन चार्लिस ऑसबॉर्न का था, जिसको 68 ईयर्स तक हिकअप्स हो रहे होते थे। क्या है हिकअप्स? हिकअप्स को मेडिकली सिंगुलेट्स भी बोला जाता है। ये एक किस्म की इनवॉलंटरी स्पास्मोडिक कंट्रैक्शंस होती हैं डायफ्राम की और इंटरकॉस्टल मसल्स की। उसके साथ साथ क्या होता है, सडन क्लोजर ऑफ द ग्लॉटस हो जाता है और अक्सर इसको हिकअप्स भी बोलते हैं। और तकरीबन ये टेम्परेरी तौर पे भी होते हैं, जस्ट यानी कि फिजियोलॉजिकल हैं, कुछ खास इनका बैकग्राउंड नहीं होता है। कहीं हवा पी ली, सेल्फ लिमिटिंग रिफ्लेक्सेस होते हैं। और कभी कभी ये परसिस्टेंट भी होते हैं, तकरीबन 48 घंटे तक, हफ्ते तक, या तकरीबन तकरीबन महीनों के महीने भी, यानी कि इंट्रैक्टेबल हिकअप्स हो सकते हैं। हिकअप्स कहीं कहीं हमें अंडरलाइंग मेडिकल डिजीज के बारे में भी कुछ क्लू देते हैं। जो एक्सपीरियंस्ड या सीनियर फिजिशियंस होते हैं उनको मालूम होता है कि क्रॉनिक किडनी डिजीज में पेशेंट कैन प्रेजेंट विद जस्ट हिकअप्स। आल दो जो भी हिकअप्स हैं तकरीबन बिनाइन होते हैं। बिनाइन का मतलब है कैंसरस नहीं होते हैं, मैलिग्नेंट नहीं होते हैं, खतरनाक नहीं होते हैं। लेकिन अंडरलाइंग डिजीज वो मुनसर करता है कि किस वजूहत से हिकअप्स जो है वो इंट्रैक्टेबल हो रहे हैं या परसिस्टेंट क्यों हो रहे हैं। कुछ ट्रिगर्स होते हैं हिकअप्स के, जैसे कहीं ना कहीं जल्दी जल्दी कुछ खाना खा लिया, खासकर कार्बोनेटेड ड्रिंक्स तकरीबन, या कहीं स्टमक में ब्लोटिंग हो जाती है, या कभी कभी सडन एक्साइटमेंट, कहीं खुशी हो गई, वहाँ से ये हिकअप स्टार्ट होते हैं और परसिस्टेंट हो जाते हैं। और तकरीबन तकरीबन हिकअप्स कुछ मिनटों के अंदर अंदर ख़त्म हो जाते हैं। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं जिनको 48 घंटे यानी कि परसिस्टेंट हिकअप्स हो सकते हैं, एक एक महीने तक इंट्रैक्टेबल हिकअप्स भी हो सकते हैं। उनमें अंडरलाइन कुछ काज या डिजीज को ढूंढना पड़ता है। कुछ और वजूहत मैं बताऊंगा। स्टमक डिस्टेंशन जब हो जाएगी, यानी कि आपने अगर जल्दी जल्दी चबाने के बगैर खाना खा लिया, स्वेलविंग में कहीं प्रॉब्लम आ गई, या कुछ इरिटेंट्स होते हैं जैसे मैंने पहले बताया कार्बोनेटेड बेवरेज होते हैं, खासकर कभी बहुत तलख या मसाले वाली चीज़ें हैं, या सडन टेम्परेचर चेंज हो गई, ठंडा या गर्म पी लिया, इमोशनल स्ट्रेस मैंने जैसे बताया, एक्साइटमेंट हो गया या स्ट्रेस हो गया। हिकअप्स का जो मेडिकल कंडीशंस होती हैं उनके साथ जो कंसर्न है, जैसे नर्व इरिटेशन हो जाना, सेंट्रल नर्व सिस्टम डिसऑर्डर्स हैं, खासकर एवन स्ट्रोक्स वगैरह, या उनकी तरफ अगर हम डिस्कस ना करें तो बेहतर रहेगा। मेटाबॉलिक इश्यूज हैं जैसे डायबिटीज अनकंट्रोल्ड है, इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंसेस के साथ भी तकरीबन हिकअप्स परसिस्टेंटली या स्टार्ट हो सकते हैं। हिकअप्स को कैसे स्टॉप किया जाएगा? होम रेमेडीज क्या है? कुछ ब्रीथिंग टेक्निक्स करने होते हैं, यानी कि आपको पहले पहले ये बोला जाता था कि आपने किसी का नमक खाया है, तो वो सोचने लग जाता है, उसके माइंड में उसी तरफ चला जाता है, तो जाके हाँ मैंने कहाँ से किसके घर से नमक लाया। लेकिन वो नमक खाने से तो हिकअप्स ख़त्म नहीं होते हैं, लेकिन उसके माइंड में जो स्ट्रेस था या अटेंशन थी वो डाइवर्ट हो जाएगी, तो हिकअप्स ख़त्म हो जाते थे। लेकिन ये ट्रांजिएंट या टेम्पररी हिकअप्स जब होते हैं तभी। तकरीबन आपको क्या करना है, आपको अपने सांस को होल्ड करके रखना है
और या तो ब्रीथिंग इनटू ए पेपर बैग, अगर आप उस पेपर बैग के अंदर ब्रीथ करते रहेंगे तो आपका ये हिकअप्स कम हो सकते हैं। कभी कभी गार्गल्स या गरगरे करने से, या ऐसा किया जाता है कि आइस पानी जो है, बिल्कुल आइस जैसे पानी पीने से भी गार्गल्स ख़त्म हो सकते हैं, लेकिन डिपेंड करता है अगर ये फिजियोलॉजिकल हो। जब हिकअप्स परसिस्टेंट होने लग जाए, स्टॉप ना हो, तो बहुत सारा मेडिकल ट्रीटमेंट उसके लिए दिया जाता है, मसल रिलैक्सेंट दी जाती हैं, बहुत सारी ट्रीटमेंट हैं। तो ट्रीटमेंट ऑप्शंस यहाँ पे डिस्कस करना बेहतर नहीं रहेगा, मिसयूज़ हो जाती हैं कुछ चीज़ें। अगर परसिस्टेंट हिकअप्स हैं मोर देन 2 दिन से ज़्यादा अगर होंगी, क्रॉनिक हिकअप्स हैं अगर 1 महीने से ज़्यादा होंगी, तो उनको मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत होती है। यानी कि जो भी हिकअप्स हैं 2 दिन से ज़्यादा अगर होंगी और तब आपको मेडिकल अटेंशन की ज़रूरत है, तो अपने डॉक्टर साहिबान से रुजू करेंगे, एवेलुएट करके ट्रीटमेंट दिया जाएगा। हिकअप्स अक्सर मर्दों में ज़्यादा देखे जाते हैं, औरतों में कम देखे जाते हैं, और उन लोगों में, मर्दों में खासकर जो स्मोकिंग वगैरह करते हैं या अल्कोहल कंजप्शन जो करते हैं, उनमें हिकअप्स के चांसेस ज़्यादा होते हैं। कुछ लोग जल्दी जल्दी जब खाना खा लेते हैं, तकरीबन उनमें हिकअप्स हो सकते हैं। मेटाबॉलिक डिसऑर्डर्स जैसे मैंने पहले बताया, या कुछ रिसेंट सर्जरी हुई है, पोस्ट सर्जिकल है, या प्रोलॉन्ग इलनेसेस वगैरह जब हो जाते हैं, तो जिसमें डायफ्राम को इरिटेशन वगैरह हो जाती है। क्रॉनिक किडनी डिजीज जो है, टिपिकली दैट कैन प्रेजेंट विद हिकअप्स। हिकअप्स प्राइमरी काजेस जो हैं, यानी कि विदाउट एनी काज, और ये सेल्फ लिमिटिंग भी हो सकते हैं, बिनाइन होते हैं, डेंजरस नहीं होते हैं। हाँ, ट्रीटमेंट्स ऑप्शंस आर अवेलेबल। हिकअप्स के बारे में मैंने आपको बताने की कोशिश की। आई एम श्योर कुछ आपको एक आइडिया मिला होगा। परसिस्टेंट हिकअप्स और क्रॉनिक हिकअप्स और वर्ल्ड रिकॉर्ड ऑफ हिकअप्स जो है, अगर आप इंटरनेट के थ्रू स्टडी करेंगे आपको बहुत मालूमात मिलेंगी।